नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। अंग्रेज़ी में एक कहावत है, वन एप्पल अ डे कीप्स द डॉक्टर अवे, जिसका मतलब है सेब रोज़ खाने से डॉक्टर को दूर भगाया जा सकता है। अगर आप अपना वज़न कम करने के लिए डाइटिंग पर हैं, तो सेब खाना आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है, क्योंकि सेब में 0 कैलोरी होती है और ढेर सारे पौष्टिक तत्व होते हैं। सेब रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है, हमारे शरीर को स्वस्थ रखता है। सेब खाने के इतने फ़ायदे हैं कि आप कभी याद भी नहीं कर सकते। सेब रेशे वाला फल है, इसलिए इसमें फाइबर तत्व भरपूर मात्रा में पाया जाता है। सेब खाने से पाचन तंत्र अच्छे से काम करता है। हम आपको सेब खाने के कुछ बहुत ही आवश्यक फ़ायदे बताने जा रहे हैं, जैसे ये अनीमिया जैसी बीमारियों का इलाज करता है, क्योंकि सेब में आयरन बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है। तजाइबर कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद करता है। फाइबर पेट में जाकर फैट से मिलता है और कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। लाल सेब हमारे इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है। सेब औरतों को ऑस्टियोपोरोसिस से बचाता है, क्योंकि ये हड्डियों के घनत्व को बढ़ाता है। आपको आज ही सेब खाना शुरू कर देना चाहिए। सेब फाइबर का भंडार माना जाता है। यह आपको कब्ज़ या दस्त छोटे बच्चों में हो जाता है, उससे बचाता है। सेब खाने से हमारे स्किन पर एक बहुत अच्छी ग्लो आ जाती है, जिससे आप आकर्षक बन जाते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करना न भूलें, ताकि जो हम न्यू वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप तक पहुँचें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।